बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं मोहम्मद आबिद नवाज, सेल्स एग्जीक्यूटिव फ्रॉम एटीसी विलास डीएचए मुल्तान। तो आज डेट है 8 जनवरी 2026। तो आज हम मौजूद थे अपने एटीसी विलास की साइट पे। तो अब तक देखते हैं कि हमारी एटीसी विलास की साइट पे कितनी जो डेवलपमेंट है वो हो चुकी है। तो ये आप एक कनाल का यूनिट देख रहे हैं, इसके फर्स्ट फ्लोर की भी जो कंस्ट्रक्शन है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। बाकी इसमें हर कैटेगरी आपको मिलती है 5, 8, 10, 12 मरले, 1 कनाल और 2 कनाल के विलास। इसमें 4 मरले का कमर्शियल के प्लॉट्स भी हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है और अपार्टमेंट्स का भी एक प्रोजेक्ट हमारा एटीसी विलास की साइट पे आ रहा है। टोटल हमारी 616 कनाल की एटीसी विलास की सोसाइटी है, जिसमें 474 विलास हैं और 74 जो है इसमें कमर्शियल के प्लॉट्स हैं। तो इसमें ये हमारा ग्रे वाली जो बिल्डिंग है वो हमारा साइट ऑफिस है और ये हमारा एक कनाल का यूनिट। तो ये इस वीडियो में जो आप देख रहे हैं ये हमारे 12 मरले के मोस्ट डिमांडिंग जो यूनिट्स हैं इस एटीसी विलास के प्रोजेक्ट में, वो 5 और 12 मरला है। लोकेशन इसकी देखें, ये सामने डीएचए मुल्तान का मेन गेट आपको नजर आ रहा है और ये सामने आपको 12 मरले की जो कैटेगरी है वो यहाँ पे आपको मिलती है। तो इसकी आप क्वालिटी देखें, हमारे कोई भी विला हो जिसमें 5 मरले से लेकर 2 कनाल तक कोई भी विला हो, उसमें क्वालिटी में कहीं पे भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाता। आप इसकी जो कंस्ट्रक्शन की क्वालिटी है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका बिल्कुल सिंपल प्लान है, 25% डाउन पेमेंट, बाकी 3 साल की इंस्टॉलमेंट है। इंस्टॉलमेंट्स भी अपनी मर्जी से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। हमारा 31st को इवेंट था जिसमें हमारा एटीसी विलास का जो इवेंट है वो प्रॉपर लॉन्च हो गया था। तो उसके बाद हमारी जो कंस्ट्रक्शन की जो डेवलपमेंट की जो स्पीड है वो डबल से भी ट्रिपल हो गई है। तो यहाँ पे आप इसमें क्वालिटी देख सकते हैं कि तकरीबन 4 जो यूनिट्स हैं हमारे 12 मरले के जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, इसमें आप क्वालिटी देखें। डुअल डीपीसी जो है वो हम इसमें यूज़ करते हैं, चाहे कोई भी इसमें हो हमारा विला जिसमें 5 मरले से लेकर 2 कनाल तक कोई भी विला हो, क्वालिटी में कहीं पे भी कंप्रोमाइज़ नहीं है। डेवलपमेंट में जो हमारा सीवरेज का सिस्टम है वो तकरीबन 100% कंप्लीट हो चुका है। ये आप इस वीडियो में देख सकते हैं। वो सामने अम्यूज़मेंट पार्क और यहाँ पे आप देख सकते हैं सीवरेज का काम कंप्लीट है। तो ये हमारा 10 मरले का यूनिट है, इसमें भी आप इसकी क्वालिटी देख सकते हैं। ये सारा हमारा सेक्शन जो है वो 10 मरले का है। यहाँ पे सारा 10 मरला आएगा। 10 मरला में सबसे ज़्यादा इन्वेंट्री है, 209 यूनिट्स हैं। यहाँ से भी आपको डीएचए मुल्तान का मेन गेट नज़र आ रहा है, इतनी प्राइम लोकेशन है। ये अरीना होटल, डीएचए मुल्तान का मेन गेट और वो सामने दी अरीना होटल। तकरीबन मेन गेट से 300 मीटर के फासले पे हमारा एटीसी विलास की मेन एंट्रेंस है। तो इसकी भी आप क्वालिटी देखें, बिल्कुल सेम है जैसे 12 मरले और 1 कनाल की थी, बिल्कुल सेम वही क्वालिटी है इसमें भी। अगर आपकी इससे रिलेटेड कोई भी क्यूरी हो तो आप मेरे इस दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। आपको जितना हमसे हो सका हम आपको डिस्काउंट भी इसमें प्रोवाइड करेंगे और बाकी जितना हमसे हो सका हम आपको फैसिलिटेट करेंगे। ये हमारे 8 मरले का यूनिट है। 8 मरले के यूनिट के सामने देखें आप डीएचए मुल्तान का मेन गेट। ये वाली पूरी स्ट्रीट 8 मरले की है। इसके साथ ही हमारा अम्यूज़मेंट पार्क भी है। वो 1 कनाल, 12 मरला, 10 मरला, ये हमारा 8 मरला। इसमें हर कैटेगरी मिलती है आपको। डीएचए मुल्तान में ऐसा कोई भी प्रोजेक्ट नहीं है जो आपको ऐसी जो एक वैरायटी है वो प्रोवाइड करे। ये अम्यूज़मेंट पार्क आप ये देख सकते हैं। ये सारा जो सामान है ये चाइना से इंपोर्ट किया गया है और इनको इंस्टॉल भी चाइनीज़ टीम ने ही किया है। तो यहाँ पे भी जब हमारी लेबर भी फ्री होती है तो तब वो भी देखें यहाँ पे एंजॉय करने आ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे बच्चों और बड़ों के लिए ये एक बहुत ही अट्रैक्शन का ये पॉइंट है हमारा अम्यूज़मेंट पार्क। अभी तकरीबन ये हाफ जो है यहाँ पे जो इसके स्विंग्स वगैरह वो इंस्टॉल हो चुके हैं, बाकी अभी और भी यहाँ पे आने हैं। तो यहाँ पे अगर कोई फैमिली लेती है या अगर आप इन्वेस्टमेंट के लिए लेते हैं उसके लिए भी सबसे बेस्ट है, क्योंकि लोकेशन प्राइम है, आपको इसमें अप्रिसिएशन 100% मिलेगी। और अगर आप इसमें रिहाइश के लिए लेते हैं तो फिर भी आपको इसमें बहुत सी फैसिलिटीज़ अमेनिटीज़ मिलती हैं। ये सिर्फ अम्यूज़मेंट पार्क है, इसमें आपको 30 कनाल का हमारा एटीसी विलास का क्लब भी है जो कि हमारे इसी इन्हीं रेजिडेंशियल्स के लिए है। तो उसकी भी जो मेंबरशिप है वो हमारे फर्स्ट 200 जो क्लाइंट्स हैं उनके लिए फ्री है। अब हम आ चुके हैं अपनी मोस्ट डिमांडिंग सबसे छोटी कैटेगरी पे जो है 5 मरला। डीएचए में एंटर होते ही आपको 5 मरला एटीसी विलास ही प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पे डीएचए मुल्तान का मेन गेट और ये हमारा एटीसी विलास का सेकेंडरी गेट जिसके सामने यूएसपी यूनिवर्सिटी है जो कि बोसन रोड पे लोकेटेड है। ये जो हमारा गेट है ये डायरेक्टली कनेक्टेड है हमारे बोसन रोड के साथ। एंटर होते ही आपको हमारे 5 मरला के जो यूनिट्स है वो यहाँ पे आपको मिलते हैं। ये पूरी स्ट्रीट हमारी 5 मरला की है। तो इसमें भी आप क्वालिटी देखें, क्वालिटी बिल्कुल सेम है चाहे कोई भी कैटेगरी हो। आप यहाँ पे आके विजिट भी कर सकते हैं।
आप मेरे इस दिए गए नंबर पे राब्ता करके आप जब चाहें आप यहाँ पे आके विज़िट कर सकते हैं। इसकी भी आप क्वालिटी देखें। अगर आपको इसकी कोई भी फ़ाइल रिक्वायर्ड हो जिसमें इसका आपको प्लान फ्रंट एलिवेशन प्लान या फ्लोर प्लान रिक्वायर्ड हो तो आप मेरे इस दिए गए नंबर पे राब्ता करके मुझसे जो प्लान है वो आप ले सकते हैं। जी, तो टोटल हमारे पास 474 विलाज़ हैं जिसमें से तकरीबन 30% जो है वो सोल्ड आउट हैं। बाकी आपको यहाँ पे इन्वेंटरी भी जो है वो भी आपको अच्छी खासी जो है अभी अवेलेबल मिलेगी जिसमें आप अपनी मर्ज़ी का यूनिट जो है वो बुक कर सकते हैं। सिर्फ़ 25% डाउन पेमेंट और बाकी 3 साल की ईज़ी इंस्टॉलमेंट जो आप अपनी मर्ज़ी से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। तो अगर इससे रिलेटेड आपकी कोई भी क्यूरी हो तो आप मेरे इस दिए गए नंबर पे राब्ता कर सकते हैं। ये सारी जो स्ट्रीट है ये 5 मरला की, इसके साथ ही बैक साइड पे अटैच इसके साथ 30 कनाल का एटीसी विलास का क्लब और उसके साथ ही अम्यूज़मेंट पार्क है। ये आपको पूरी स्ट्रीट जो है वो 5 मरला की यहाँ पे देखने को मिलती है। 5 मरला की लोकेशन सबसे बेस्ट है, हर कैटेगरी की अपनी एक ख़ासियत है। तो अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्यूरी हो तो आप मेरे इस दिए गए नंबर पे राब्ता कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह